हेलो फ्रेंड्स, देखिए ये है हमारे गांव का फेमस पेड़ काटने वाला। देखिए कैसे इतना बड़ा तार का पेड़ इजी वे में काटते हैं, वो भी पेड़ का ऊपर चढ़ के। तो दोस्तों कैसे लगा ये टैलेंट, कमेंट में बताइए। 5 मिनट में काट के गिरा दिया और जहाँ पे गिरेगा बोला है एग्जैक्टली वहीं पे गिरा है पेड़।